Now today we are going to start our new topic, that is sequence and series. Sequence and series, this is very most important chapter. बहुत important chapter है आपके लिए. दो parts में sequence and series. Sequence तो NCERT का according देखें, that is simple exercise 9.1. That is in exercise 9.1. सीक्वेंस दैट मीन्स अ काइंड ऑफ पैरामेट्रिक, ठीक है, ऐसा एक ऐसा फॉर्मेट बन जाए जो आपके पूरे सिस्टम को वेल बैलेंस करता हो, जो पूरे सिस्टम को वेल बैलेंस करता हो, यानी एक तरह से जनरल फॉर्मेट मिल जाए. फॉर एग्जाम्पल, इफ ए एन इज इक्वल टू एन प्लस वन एंड एन ग्रेटर देन इक्वल टू वन टू थ्री एंड फोर, बोला फाइंड फर्स्ट फाइव मेंबर्स, फाइंड फर्स्ट फाइव मेंबर्स. तो पहले n की जगह 1 पुट कर लेंगे, इन प्लेस ऑफ n, n की जगह 1 पुट किया, तो 1 प्लस 1 योर आंसर इज 2, तो फर्स्ट मेंबर इज 2. फिर मैं 2 पुट कर लूंगा, n की जगह 2 पुट कर लूंगा, तो 2 प्लस 1 योर आंसर इज 3, ठीक है ना. फिर n की जगह 3 पुट कर लूंगा, n की जगह 3, तो 3 प्लस 1 योर आंसर विल बी 4. फिर n की जगह 4 पुट कर लूंगा, 4 प्लस 1 5 आ जाएगा, 5 पुट कर लूंगा, 5 प्लस 1 6 आ जाएगा. सो दैट इज व्हाट दैट इज, दिस इज योर जनरल फॉर्मेट इज गिवन एंड यू हैव टू आस्क फाइंड फर्स्ट फाइव नंबर विच बिलोंगिंग टू दिस वन एंड वेयर n ग्रेटर देन इक्वल टू 1 2 3. तो आपने 1 2 3 पुट करके फाइव मेंबर्स निकाल दिए, ठीक. सो व्हाट वी आर डूइंग ए सिंपल अ सीक्वेंस इज व्हाट सीक्वेंस इज सिंपल ए फॉर्मेट, एक फॉर्मेट है. According to this one, we are putting the value of n or unknown number and get the desired result. See, this process is known as the, this process is known as the what? Sequence ek ban jata. Jaise for example, in your class roll number 1, roll number 2, roll number 3 and so on. Kuch is tarah se aapke roll number ke jo form ho jayenge, uske according aap move karte hain. Theek hai na? कभी-कभी जनरल फॉर्म करके हम वैल्यू पुट करके फ्रैक्शन में भी आ सकता है, लीनियर है फ्रैक्शन एंड सो ऑन, किसी भी वैल्यू में भी हम पुट करा सकते हैं. फॉर एग्जांपल, इफ यू आर गोइंग टू सॉल्व कह रहा है एन इज व्हाट, दैट इज व्हाट एन माइनस वन अपॉन एन प्लस वन एंड एन इज फॉर टू थ्री एंड फोर एंड दे आर सेइंग फाइंड फर्स्ट थ्री मेंबर, फाइंड फर्स्ट थ्री मेंबर. But your first member you are going to put n equal to 2 because it's starting from this one 2. So your first member is 2. Your first member is 2, any a2. So put down here 2. So 2 minus 1 upon 2 plus 1. So 1 upon 3. Your answer is 1 by 3. And put down 3 in place of 3. So 3 put karenge to kya jayega? 3 minus 1 upon 3 plus 1. So 3 minus 1, 2 upon 4. They are asking what? Find first three members. So this is your first member, this is your second member. And now 4. We are going to put down the value of 4 in place of n. Okay, 4 put kar lete hain. So 4 minus 1 upon 4 plus 1. 4 se 1 gaya 3, 4 plus 1, 5. Your answer is 3 upon 5. So these are your first three members. According to this one format. If format is given, you put down the value and calculate the value of your members. First, second, third, fourth, and so on. So these are what? These are known as the sequence. So sequence is a simple format. We are putting the different value of n and get the desired result. Okay. The most important thing in your this one in this chapter, that is what? That is your series. This is very, very most important. In series, right? Number one is your AP and next one is series what? GP. Where GP stand for arithmetic progression and AP stand for arithmetic progression. These two are in our syllabus, AP and GP. First, we are going to discuss about AP. Yes, I know that this AP you already discussed in your class 10th standard. 10th maybe you have discussed here. Some more discussion kar leta. First of all, now you have AP and GP. That means what? Now in this time, you need selection of number. Selection matlab, how to identify this number are in AP or GP. Suppose A, B, C, these three number are in AP. If A, B, C, if these three number are in AP,
A, B, C, these three number are in AP. So what is the criteria? Criteria in AP, the word is what? Common difference. Common difference will be same throughout the series. Common difference is what? Second term minus first number should equal to third minus second number. So second minus first, and is B minus A should equal to C minus B. B minus A is equal to C minus B. Or shifting this one to a 2B equal to A plus C. And where 2B is equal to A plus C. And what is B? B is equal to A plus C upon 2. So B is what? B is A plus C upon 2. And B is what? B is known as your arithmetic mean. So B is equal to what? Known as arithmetic mean. So three numbers are in AP. Three number AP mein kab honge? When 2B is equal to A plus C. Yani middle wale ka double is equal to sum of the terminal. Or you can say B is equal to A plus C upon 2. Baad mein isi B ko hum bolenge. That is what? That is known as the arithmetic mean. So B known as your arithmetic mean. ये तो हुआ एक क्राइटेरिया टू हाउ टू आइडेंटिफाई दिस नंबर आर इन एपी और नॉट कि एपी में नंबर है या नहीं. इफ वंस आइडेंटिफाइड यस दिस नंबर्स आर इन एपी तो इसका एक जनरल फॉर्मेट क्या होगा. उसको जो जनरल फॉर्मेट होता है इन एपी का वो कैसे लिखते हैं इसको ए देन ए प्लस डी देन ए प्लस टू डी देन ए प्लस थ्री डी एंड सो ऑन. कुछ इस तरह से एपी का हम लोग जनरल टर्म लिखते हैं सीरीज बनाते हैं. तो इसका लिखने का तरीका क्या है. योर फर्स्ट टर्म दैट इज टी1 दैट इज व्हाट दैट इज ए. योर फर्स्ट टर्म दैट इज ए. सेकंड टर्म इज व्हाट. सेकंड टर्म इज ए प्लस डी. देखिए यहीं से आप लॉजिक पकड़ लेंगे. योर फर्स्ट टर्म दैट इज ए. सेकंड टर्म इज ए प्लस डी है ना. यहां लिखता हूं मैं. Your first term is A, second term is A plus D, third term is A plus 2D. Your third term is A plus 2D. So logic aa gaya. Here is first term that is A, second term A plus D, third term A plus 2D. That means, agar 1 hai to yani A plus 0D hai, 2 hai to A plus 1D hai, 3 hai to A plus 2D, yani 3 se ek kam kar liya. तो a plus 2d हो गया. अगर मैं बोलूं 10th term तो आप बोलेंगे सर a plus 10 में से 1 less किया तो 9. आंसर आया a plus 9d. यानी एक d को कम करते जा रहे हैं. तो सिमिलरली अगर मैं nth term बोलूं तो आप n से 1 को कम कर लेंगे तो a plus n minus 1 into d. तो ये आया आपके पास एक जनरल फॉर्मूला ap का nth term का a plus n minus 1 into d. इसी जनरल टर्म को लास्ट टर्म भी बोलते हैं l. That is A plus N minus 1 into T. So, ये बन गया मेरे लिए AP का एक general formula. So, L या TN is equal to A plus N minus 1 into T. What is A? A is your first term. What is D? Common difference. N is what? Number of terms. Suppose एक series दी गई मुझे. 1, 3, 5. मुझे बोला गया इस series में मुझे बोला गया सीरीज में फाइंड 10th टर्म. फाइंड 10th टर्म. सो व्हाट इज ए. ए इज योर 1. व्हाट इज डी. डी होता है कॉमन डिफरेंस. कैसे निकालते हैं. सेकंड टर्म माइनस फर्स्ट. सो 3 माइनस 1 आंसर इज 2. डी आ गया मेरे पास 2. क्या बोला गया आपसे. आपको बोला गया 10th टर्म. 10th टर्म राइट. सो 10th टर्म इज व्हाट. 10th टर्म वी कैन राइट ए प्लस 9 डी. A is what? 1. 9. D is what? 2. 9 to 18 over 1. 19. Your answer will be 19. So 10th term is what? 19. So today we are going to discuss is what? Simple AP. कैसे उसको identify करते हैं, फिर उसका general term कैसे लिखते हैं, और general term की help से we can calculate any term which belongs to AP. जो AP belong करते हैं, इसमें कोई भी term हम आसानी से निकाल सकते हैं. आई होप सो दिस पार्ट इज क्लियर. ये आपने क्लास 10th में अच्छे से पढ़ा था. ठीक. और इसको और अच्छे से करते हैं इसे. तो अभी हमने देख लिया व्हाट इज एपी. व्हाट इज जनरल टर्म. टर्म्स को कैसे सेलेक्ट करते हैं, कैसे निकालते हैं. एंड नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस सम. सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ एपी. आवर हेडिंग इज व्हाट. सम ऑफ एन टर्म्स ऑफ एपी. दैट इज एस एन इज इक्वल टू ए प्लस डी plus a plus 2d up to n terms.
They are saying find the sum of AP up to n terms. So you should write Sn is equal to n by 2 in bracket 2a plus n minus 1 into d. This is your first form in AP. Sn is equal to n by 2 in bracket 2a plus n minus 1 into d. What is n number of term? A is your first term, d is your common difference. This is your formula number 1. And formula number 2, suppose your first term and last term is given, then you can write a plus l. What is a? A is your first term. What is l? L is your last term. So you can calculate Sn is equal to n by 2 in bracket a plus l. This is the sum of AP when first term and last term is given. Suppose nth term is given, then calculate, find the sum. The sum is n by 2 in bracket a plus l ki jagah put kar denge nth. Why? Because abhi aapne bola tha l aur nth term ki value same hai, both are equal. So we can say this one is equal to this one. So that's why we are putting in place of l tn. So we have a three formula to calculate sum of n terms of AP. AP ke sum nikalne ke liye ye formula hai. जो भी क्वेश्चन के अकॉर्डिंग होगा उसमें आप यूज करेंगे, राइट? तो एपी का नेट टर्म आ गया, एपी का हमारे पास सम आ गया, ठीक? सम निकाल लिया, नेट टर्म निकाल लिया। अब हम डिस्कस करने आ रहे इसी एपी के सपोज दैट कुछ नंबर को मैं इंसर्ट करता हूं, ठीक है? ये इंपॉर्टेंट है, ये आपने टेंथ में नहीं पढ़ा था। दिस इज योर ए एंड दिस इज योर बी। सपोज यू हैव टू नंबर एंड वी आर इंसर्टिंग सम नंबर बिटवीन दीज टू नंबर। यानी आवर कंसेप्ट इज व्हाट? आवर कंसेप्ट इज हाउ टू इंसर्ट अरिथमेटिक मीन बिटवीन टू नंबर। इफ टू नंबर्स आर नोन, हाउ टू इंसर्ट अरिथमेटिक मीन। द फर्स्ट नंबर इज योर ए वन, सेकेंड इज ए टू, देन ए थ्री एंड सो लास्ट में दैट इज ए एन। यानी आपने क्या किया, एन नंबर आपने इंसर्ट किए हैं इन बिटवीन ए एंड बी, राइट? इन बिटवीन टू नंबर ए एंड बी यू आर इंसर्टिंग एन अरिथमेटिक मीन नंबर्स। नाउ सो टू नंबर्स थे, आपने एन नंबर और इंसर्ट कर दिए, तो टोटल ऑफ नंबर कितने हो गए? टोटल नंबर हो गए आपके पास एन प्लस टू। दो नंबर थे, एन लोग और आ गए, तो टोटल हो गया एन प्लस टू। और लास्ट टर्म इज व्हाट? दैट इज योर बी। लास्ट टर्म की वैल्यू है b, तो t ऑफ n प्लस टू इज इक्वल टू b। और ap का nth टर्म कैसे निकालते हैं? a प्लस n की जगह n प्लस टू माइनस वन इंटू d इक्वल टू b। ये को शिफ्ट कर लेते हैं, ये आ जाएगा n प्लस वन इंटू d इक्वल टू b माइनस a। सो d इज व्हाट? d की वैल्यू आ जाएगी b माइनस a डिवाइडेड बाय n प्लस वन। Once you calculated d, एक बार अगर d को आप कैलकुलेट कर लेते हैं, that means अब सारे नंबर आप एक एक करके कैलकुलेट कर लेंगे। कैसे? How? If this is your a first term, so this is your second term, ये आपका second term हो गया। So your a one is what? Your a one is, अगर this is your first term, this is your second term. If this is your a, then this is what? A plus d. d निकाला हुआ है, यहाँ put कर देंगे, you will get second number. a one आ गया। अब मुझे निकालना है a2। व्हाट इज a2? a2 इन दिस सीरीज थर्ड नंबर। दिस इज योर फर्स्ट, दिस इज योर सेकंड, दिस इज योर थर्ड। सो a a plus d, a2 इज व्हाट? a plus 2d। ये को यहां पुट कर लेंगे, a पता है तो a2 भी आ जाएगा। सिमिलरली वी कैन कैलकुलेट एनी नंबर व्हिच वन इंसर्टेड बिटवीन टू नंबर a एंड b, व्हिच वन इज आल्सो गिवन, जो हमें गिवन है। फॉर एग्जांपल, वी हैव गिवन ए नंबर 2 and number 10. Two numbers are given, 2 and 10. They are saying insert 3 arithmetic mean between 2 and 10. Inke beech mein 3 arithmetic mean insert karo. You are saying first is a1, second is a2 and third is a3. Kar liya aapne? 2 aur 10 ke beech mein aapne 3 arithmetic mean insert kar diye, a1, a2 and a3. Now, so 3 to insert kiye, do number aapke paas pehle se the. तो टोटल कितने हो गए? 5। टोटल नंबर हो गया 5। और फिफ्थ टर्म की वैल्यू कितनी है? दैट इज योर 10। फिफ्थ टर्म की वैल्यू है 10। इन टर्म फिफ्थ टर्म इन एपी वी कैन राइट ए प्लस 4d। 10, व्हाट इज ए? ए इज 2।
टू प्लस फोर डी इक्वल टू टेन, शिफ्ट क्या टेन से टू गया एट, फोर डी इक्वल टू एट, तो डी आ गया टू, वी की वैल्यू निकाल दी मैंने टू. व्हाट यू आर गोइंग टू कैलकुलेट, ए वन ए टू एंड ए थ्री. सो ए वन इज वॉट, दिस इज योर फर्स्ट टर्म, दिस इज योर सेकेंड टर्म, ए वन इज द सेकेंड टर्म ऑफ दिस सीरीज. सो ए वन इज वॉट, ए प्लस डी, दिस इज योर ए, दिस इज योर ए प्लस डी, ए इज वॉट टू, डी इज वॉट टू, आंसर इज वॉट फोर, आंसर आ जाएगा फोर. सिमिलरली वी कैन कैलकुलेट ए टू, ए टू योर थर्ड टर्म ऑफ दिस सीरीज, इस सीरीज का ये थर्ड टर्म है, फर्स्ट टर्म सेकेंड टर्म एंड थर्ड टर्म. ए टू को कैसे लिखेंगे, ए प्लस टू डी, ए कितना है टू, डी था टू, टू इंटू टू फोर, योर आंसर इज सिक्स, यू विल गेट वैल्यू सिक्स. नाउ ए थ्री, अब ए थ्री को निकाल लेंगे आसानी से, फर्स्ट सेकेंड थर्ड एंड फोर्थ, फोर टर्म है, तो कैसे लिखेंगे, ए प्लस थ्री डी, ए और डी को पुट कर लेंगे, यू विल गेट द वैल्यू ऑफ दिस थर्ड टर्म, यानी सीरीज का हो जाएगा ये फोर्थ टर्म. सो इन दिस वन मैनर यू कैन कैलकुलेट, you can calculate the value of arithmetic mean inserted between two number a and b which is already given. मैंने दो नंबर दिए जाएंगे, उसके बीच में कुछ आपको arithmetic mean insert करने हैं, वो आप आसानी से निकाल सकते हैं. ठीक, so this is the process to calculate how arithmetic mean is inserted, कि arithmetic mean को हम लोग कैसे insert करते हैं. Now कुछ properties भी आ जाएंगे फिर आपकी AP की, ये सारी चीजें आपके टेंथ लेवल में नहीं थी. तो हम डिस्कस करें व्हाट प्रॉपर्टीज, राइट ऑन योर कॉपी, प्रॉपर्टीज ऑफ एपी, कुछ एपी के फीचर्स है, एपी की प्रॉपर्टीज पढ़ा रहे हैं. तो फर्स्ट प्रॉपर्टी, सपोज सम नंबर्स आ रहे हैं एपी, कुछ नंबर आपके एपी में है, जैसे ए, ए प्लस डी, ए प्लस टू डी एंड सो ऑन. सम कांस्टेंट को अगर मैं ऐड कर दूं, व्हाट विल हैपन, क्या होगा, इफ सम कांस्टेंट बी एडेड, अगर किसी कांस्टेंट को मैं इसमें ऐड कर दूं, लेट जैसे के, के को ऐड किया, तो ए प्लस के, ए प्लस डी प्लस के, ए प्लस टू डी प्लस के एंड सो ऑन. चेक करते हैं, दीज नंबर आर इन एपी, कुछ नंबर ऐड किया, सपोज अगर ये एपी में, सपोज दीज आर इन एपी, तो क्या होगा, सेकंड माइनस फर्स्ट इज इक्वल टू थर्ड माइनस सेकंड, कॉन्सेप्ट होना चाहिए कॉमन डिफरेंस. तो सेकंड माइनस फर्स्ट, ए प्लस डी प्लस के माइनस ए माइनस के, कैंसल आउट हो गया, रिजल्ट इज व्हाट, रिजल्ट आया डी, इसमें इसको माइनस किया, योर रिजल्ट विल बी डी. अब थर्ड माइनस सेकंड करते हैं, a प्लस टू डी प्लस के माइनस ए माइनस डी माइनस के, a को a से कैंसिल आउट कर लिया, k को k से कैंसिल कर लिया, 2d से d गया, तो आंसर आया d. दैट मीन्स व्हाट, विल गेट हेल्दी रिजल्ट, अच्छा रिजल्ट मिला, इस सेकेंड माइनस फर्स्ट आंसर आया d, थर्ड माइनस सेकेंड आंसर आया d. मतलब अगर किसी भी ap में कुछ कॉन्स्टेंट नंबर एड कर देते हैं, देयर विल बी नो चेंज इन एंटायर ap, उस एपी में कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, दिस एपी विल रिमेन सेम इन एपी, एपी एपी रहेगी. देखिए कॉमन डिफरेंस डी आ गया उसका, तो ऐसे नंबर में कॉमन डिफरेंस डी रहेगा. सिमिलरली अगर कोई सेम क्वांटिटी अगर मैं सबट्रैक्ट कर लूं, यू विल सी द सेम रिजल्ट, कुछ ऐसे ही दिखेगा आपको. यानी अगर सम नंबर्स आर इन एपी, सम कांस्टेंट नंबर भी सबट्रैक्टेड, यानी ए माइनस के, ए प्लस डी माइनस के, ए प्लस टू डी माइनस के, व्हाट हैपेंड, द रिजल्ट विल बी सेम, दिस विल रिमेन सेम इन एपी. मतलब एपी में कुछ कॉन्स्टेंट नंबर ऐड करें या सबट्रैक्ट करें, देयर विल बी नो चेंज इन एंटायर एपी, को इफेक्ट नहीं होगा. ठीक है, अब मैं आता हूं जरा इसके मल्टीपल और डिविजिबल भी चेक कर लेते हैं. नंबर जैसे ए, ए प्लस डी, ए प्लस टू डी एंड सो, सम कॉन्स्टेंट को मैं मल्टीप्लाई करता हूँ, जैसे ये हो गया ए के, ये हो गया ए प्लस डी इंटू के, ये हो गया a प्लस टू डी इंटू के. वॉट है, क्या हो रहा, लेट चेक, इसको चेक कर लेते हैं. आई होप सो यहां तक सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ रही है. सपोज दीज नंबर्स आर इन एपी, अगर ये नंबर आपके एपी में है, तो एपी में है तो कॉमन डिफरेंस प्रॉपर्टी शो करेगा, दिस माइनस दिस इज इक्वल टू दिस माइनस दिस, सेकेंड माइनस फर्स्ट इज इक्वल टू थर्ड माइनस सेकेंड. तो लगाते हैं
दिस माइनस एक, यानी इसको मल्टीप्लाई करके लिख लेते हैं, ए के प्लस डी के माइनस ए के शुड इक्वल टू दिस, ए के टू डी के माइनस ए के माइनस डी के, ए के एंड ए के कैंसिल आउट, यू विल गेट रियल डी के, ए के एंड ए के कैंसिल आउट, टू डी के से डी के आया तो डी के, देन रिजल्ट विल बी सेम, फिर से कॉमन डिफरेंस क्या आ गया, डी के बोथ सेम, दैट मीन्स सम नंबर इज मल्टीप्लाई इन एपी, देर विल बी नो चेंज इन एंटायर एपी, एपी विल रिमेन सेम इन एपी, एपी फिर से सेम होगा, कॉमन डिफरेंस क्या होगा, के टाइम्स हो जाएगा ईच एंड एवरी टाइम्स, कब, जब कोई कॉन्स्टेंट नंबर को किसी एपी से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक उसी तरह से अगर कोई कॉन्स्टेंट नंबर अगर डिवाइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए अपॉन के, ए प्लस डी होल डिवाइडेड बाई के, ए प्लस टू डी होल डिवाइडेड बाई के, उसमें भी कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, दिस माइनस दिस इक्वल टू दिस माइनस दिस, फिर से वो रिजल्ट आ जाएगा आपके, यानी सेम रिजल्ट विल हैपन अगेन एंड अगेन, तो इसका मतलब हुआ अगर सम नंबर्स आर इन एपी, सम कांस्टेंट बी एडेड सब्ट्रैक्टेड मल्टीप्लाई और डिवाइड, देयर विल बी नो चेंज इन एंटायर एपी, यानी उस एपी में कोई चेंजेस नहीं होंगे, उसी रेशियो में डी अपने आप को कन्वर्ट करते चले जाएंगे, क्लियर, ये हम लोग क्या डिस्कस कर रहे थे, दीज आर व्हाट, दीज आर सम प्रॉपर्टीज, दीज आर व्हाट, दीज आर द सम प्रॉपर्टीज ऑफ एपी, हम एपी की कुछ प्रॉपर्टीज के बारे में अभी हमारा डिस्कशन चल रहा था, ठीक है, तो अभी हम एपी यानी अकॉर्डिंग टू आज बात कर रहे हैं एनसीईआरटी की, आपकी एक्सरसाइज सिर्फ 9.2 है, इसके ऊपर मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, एनसीईआरटी योर एक्सरसाइज 9.2, तो 9.2 में सारी ये चीजें आ जाएंगी आपके पास एपी के रिलेटेड, यानी एपी है, नंबर्स हैं, सीरीज आ जाएगी इसकी, ठीक है ना, सीरीज मतलब कोई एपी के नंबर्स हैं, जैसे मैं अभी आपको चलो इसी क्वेश्चन पे अटैक करता हूँ जो मैं अभी आपको बता रहा था, ताकि चीज अभी के अभी अच्छे से माइंड में सेट हो जाए, तो आपने बताया कि कोई नंबर अगर एपी में है, कुछ भी ऐड सब्ट्रैक्ट या करें, एपी में कोई चेंज नहीं होगा, एपी विल रिमेन सेम इन एपी, ठीक, इसी प्रॉपर्टी भी लेते हैं, क्वेश्चन इज इफ ए बी सी आर इन एपी, कह रहा ए बी सी आर इन एपी, अगर ये एपी में है देन शो दैट, तो आपको शो करना है, यू हैव टू शो दैट, कुछ नंबर दे रहा, जैसे ए इन ब्रैकेट 1 अपॉन बी प्लस 1 अपॉन सी, देन बी 1 अपॉन सी 1 अपॉन ए, देन सी 1 अपॉन ए प्लस 1 अपॉन बी, मस्ट बी इन एपी, क्लियर, क्वेश्चन क्या, अगर ये एपी में है तो प्रूफ करो दीज नंबर ऑल्सो इन एपी, जो प्रॉपर्टी बता रहा था उसी को मैं अप्लाई कर लेता हूँ, जो मैंने प्रॉपर्टी बताई, अगर ये नंबर एपी में है तो शो करो ये भी एपी में, तो मैंने लेट कर लिया यस दीज नंबर आर इन एपी, सपोज दीज नंबर आर इन एपी, तो मैं क्या प्रूफ कर दूंगा, मैं प्रूफ कर दूंगा देन एबीसी मस्ट बी इन एपी, ठीक, तो मैंने लेट किया लेट दीज नंबर आर इन एपी, अगर ये नंबर एपी में है थोड़ा इसको सिंप्लीफाई करके लिख लेते हैं, ए टेक द एलसीएम बी प्लस सी अपॉन बी सी, वो फर्स्ट नंबर, सेकेंड नंबर इज वॉट ए प्लस सी अपॉन ए सी, वो थर्ड नंबर ए प्लस बी अपॉन ए बी, और ए को भी इंसर्ट कर लेते हैं, देखे क्या रिजल्ट आता है, तो ए बी प्लस ए सी अपॉन बी सी, देन बी ए प्लस बी सी अपॉन ए सी, देन सी ए पे मल्टीप्लाई कर लेते हैं, सी ए प्लस सी बी अपॉन ए बी, राइट, मैंने सिंप्लीफाई किया और कुछ नहीं एंड नथिंग, ये भी एपी में है, फिर अभी आपने पढ़ा था कि एपी में कुछ भी ऐड करें सबट्रैक्ट करें मल्टीप्लाई करें डिवाइड करें देयर विल बी नो चेंज, तो सब में क्या किया मैंने, सब में प्लस वन कर लिया, प्लस वन कर लेते हैं इसे भी प्लस वन कर ले इसमें प्लस वन, क्यों ऐसा प्लस वन क्यों कर रहे हैं, क्योंकि मुझे सिमेट्री दिख रही है, कैसी सिमेट्री, ए बी ए सी बी सी एलसीएम लिया अपॉन बी सी, आगे न्यूमरेटर की हर जगह मुझे सिमेट्री दिखी, ए सी अपॉन ए सी, और यहां देखा मुझे सी ए सी बी प्लस ए बी अपॉन ए बी, ये मुझे सिमेट्री दिखनी शुरू हो गई, इसलिए मैंने सब में प्लस वन ऐड किया, राइट, और न्यूमरेटर देखो सबके सेम है,
अगर एपी है तो सेम सेम नंबर से हम कैंसिल आउट कर सकते हैं, अभी आपने पढ़ा था, ये कैंसिल आउट कर लिया, यू विल गेट वन अपॉन बी सी, वन अपॉन ए सी, वन अपॉन ए बी, ये सारे नंबर एपी में। फिर अभी आपने पढ़ा था एपी में किसी कॉन्स्टेंट का मल्टीप्लाई कर दे कोई इफेक्ट नहीं होगा, तो इन सबको मैं ए बी सी से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, ए बी सी अपॉन बी सी, ए बी सी अपॉन ए सी, ए बी सी अपॉन ए बी, सबको मैंने ए बी सी से मल्टीप्लाई कर लिया। देखते हैं, बी सी बी सी कट गया, ए सी कट गया, ए बी कट गया, तो बचा क्या, ए बी सी, तो ए बी सी आर इन ए पी, ए प्रूफ करना था तो हमने प्रूफ कर दिया, दैट इज व्हाट, कि ए बी सी आर इन ए पी। और क्वेश्चन इज व्हाट, क्वेश्चन था इफ ए बी सी आर इन ए पी देन शो दैट दिस वन दिस वन दिस वन आल्सो इन ए पी। तो मैं क्या, लेट दिए नंबर ए पी में, इनका मैंने एलसीएम ले लिया, मैंने देखा कि क्वांटिटी आ रही है नीचे डिनोमिनेटर में, अगर प्लस वन कर दूं तो सिमेट्री बन जाएगी, तो सब में मैंने प्लस वन कर दिया, तो यू विल गेट दिस रिजल्ट दिस रिजल्ट दिस रिजल्ट। फिर देखा सकते हैं न्यूमरेटर सेम है तो एपी है, तो सेम नंबर को कैंसिल आउट कर सकते हैं, कैंसिल आउट कर लिया, तो आ गया वन अपॉन बी सी, वन अपॉन ए सी, वन अपॉन ए बी इन ए पी। अब इस पूरे इस ए पी को मैंने सबको ए बी सी से मल्टीप्लाई कर दिया, सेम नंबर ए बी सी, ए बी सी, ए बी सी, कैंसिल आउट किया, तो बचा क्या, यहाँ से बचा ए, यहाँ से आया बी और यहाँ से आया सी, दैट मीन्स दीज थ्री नंबर्स आर इन ए पी, जो मुझे प्रूफ करना था, सो दैट्स व्हाई वी कैन से यस दीज थ्री नंबर आर इन ए पी। ये मैंने इस प्रॉपर्टी का